नमस्ते बच्चों। स्वागत है आपका जंगल स्टोरी टाइम में। आज की कहानी है एक अकेली लोमड़ी और एक छोटी सी चिड़िया की दोस्ती की कहानी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की प्यारी सी कहानी। एक घने जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। वह बहुत अकेली थी। उसका कोई दोस्त नहीं था। वह रोज जंगल में घूमती और सोचती, काश कोई मेरा दोस्त होता। एक दिन उसे एक छोटी सी चिड़िया मिली। उसका पंख घायल था और वह उड़ नहीं पा रही थी। लोमड़ी ने उसे प्यार से उठाया और कहा, डर मत, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। लोमड़ी रोज उस चिड़िया को खाना देती, उसकी देखभाल करती। धीरे धीरे चिड़िया ठीक होने लगी। समय के साथ दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए। कुछ दिनों बाद चिड़िया पूरी तरह ठीक हो गई और एक दिन वह आसमान में उड़ गई। लोमड़ी उसे उड़ते हुए देखती रही और फिर से अकेली हो गई। कुछ समय बाद एक दिन जंगल में अचानक एक भालू लोमड़ी के पीछे पड़ गया। लोमड़ी डरकर भाग गई। भागते भागते वह एक झरने के पास पहुंच गई। अपनी जान बचाने के लिए उसने झरने से छलांग लगा दी। तभी अचानक वही चिड़िया वापस आई। वह लोमड़ी को बचाने की कोशिश करने लगी, लेकिन उसके छोटे छोटे पंख उसे उठा नहीं पा रहे थे। लोमड़ी ने कहा, तुम उड़ जाओ, मैं ठीक हूं। तभी चिड़िया की माँ वहां आ गई। उसने तुरंत लोमड़ी को पानी से बाहर निकाल लिया। लोमड़ी की जान बच गई। चिड़िया और उसकी माँ ने लोमड़ी को ढेर सारी मछलियां दी और कहा, तुमने हमारी मदद की थी, अब हमारी बारी थी। लोमड़ी बहुत खुश हो गई। अब वह अकेली नहीं थी। उसे सच्चे दोस्त मिल गए थे। सीख, मॉरल, अच्छाई हमेशा लौट कर आती है और सच्ची दोस्ती कभी खत्म नहीं होती। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। जंगल स्टोरी टाइम को फिर मिलेंगे एक नई मजेदार कहानी के साथ। धन्यवाद बच्चों।